الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم صدق الله مولانا العظيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قابل احترام بزرگوں اور عزیز دوستو آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ جمعہ اجتہاد سے متعلق کچھ عرض کیا تھا اجتہاد کسے کہتے ہیں اجتہاد کی اہمیت کیا ہے اور اس کی ضرورت کیوں پیش آئی آج کے اس خطبہ جمعہ میں ایک سوال کا جواب ہے اور وہ سوال اکثر گردش کرتا ہوا نظر آتا ہے سوال تو پرانا ہے مگر آج کل چونکہ الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے تو یہ سوال ہر جوان کے کانوں تک اور اس کی نظروں تک پہنچتا ہے سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانیت کی ہدایت کے لیے انسانوں کی رہنمائی کے لیے اپنی کتاب قرآن کریم کو نازل فرمایا اور اللہ رب العزت کی رضا کا راستہ دکھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف کرانے کے لیے اور صراط مستقیم پر انسانوں کو چلانے کے لیے اللہ رب العزت نے اپنے محبوب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تو جو لوگ ایمان لا چکے ہیں جو مسلمان کہلاتے ہیں ان کے لیے اللہ کا کلام بھی موجود ہے اور اللہ کے محبوب کے فرامین بھی موجود ہیں اللہ رب العزت نے دین اسلام کو مکمل بھی فرما دیا الیوم اکملت لکم دینکم فرما کر تو جب ہمارے پاس قرآن موجود ہے جب ہمارے پاس حدیث شریف موجود ہے تو اب قرآن اور حدیث کی ہی تقلید کرنی چاہیے انہی احکامات کو سامنے رکھ کر اپنی زندگی کا نقشہ ترتیب دینا چاہیے تو ان سے ہٹ کر کسی اور کی تقلید ہم کیوں کریں اور اس کی کیا ضرورت ہے یہ مسئلہ اکثر نوجوان جب سنتے ہیں تو بظاہر تو بات اچھی سی نظر آتی ہے کہ واقعتاً ہمارے پاس قرآن موجود ہے ہمارے پاس حدیث موجود ہے تو پھر ہمیں دوسری طرف دیکھنے کی کیا ضرورت ہے ہم کسی اور کے پیچھے کیوں چلیں ہم کسی اور کو اپنا امام کیوں بنائیں تو یہ سوال ذہنوں میں ابھرتا ہے اور اس طریقے سے نوجوانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو یہاں پر بات کو اس انداز سے سمجھیں کہ قرآن کریم میں اور حدیث شریف میں تقریباً 80% مسائل کا حل موجود ہے 80% مسائل ایسے ہیں
जो कुरान और हदीस से हमें मिल जाती है। और जब कुरान और हदीस से कोई चीज़ मिल जाए, नस मिल जाए, तो फिर किसी दूसरी तरफ देखने की ज़रूरत ही बाकी नहीं रहती। इस पर किसी का इख्तलाफ नहीं है, चाहे वो कोई भी इमाम हो, चाहे किसी भी इमाम का कोई मुकल्लिद हो। जो हुक्म कुरान में आ गया, सर का सब का सर झुक गया उस हुक्म के सामने। जो कुछ अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया, बस उसके आगे सर झुका दिया एक मुसलमान ने। किसी और की बात मानने की ज़रूरत ही नहीं है। वहाँ पर 80% ऐसे मसाइल हैं, 20% मसाइल वो हैं कि जिनके लिए किसी की पैरवी किए बग़ैर, किसी की तकलीद किए बग़ैर हम जैसे मुसलमानों का चारेकार नहीं है। हम मजबूर हैं वहाँ पर कि हमने किसी एक को अपना पेशवा मानना है। और फिर जिसको पेशवा मानना है वो कौन होगा? जिसे कुरान और हदीस पर मुकम्मल अबूर हो, कुरानी अहकामात को समझता हो, कुरान पाक के मसाइल को, अहकामात को जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बयान फरमाए, और जिन मसाइल का, जिन अहकाम का जो हुक्म दिया जा रहा है उनकी गहराई तक उसकी रसाई हो, जो अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आपके इरशादात को समझने की सलाहियत रखता हो, नेकी में, तकवा में, अमानतदारी में, दयानतदारी में, ईमानदारी में वो बाकियों से मुमताज नजर आता हो, और हमें उस पर पूरा एतमाद भी हो, उनके तकवा पर, उनकी ईमानदारी पर, उनकी नेकी पर, उनके जोहद पर, उनके इलम पर एतमाद हो, तो फिर उस शख्सियत की पैरवी की जाती है, उसकी बात को समझा जाता है कि जो चीज़ मैं नहीं समझ सका वो समझ रहा है, तो चाहिए कि मैं उसकी बात को मान लूँ। तो मैंने अर्ज किया कि 80% हमारे मसाइल का हल तो कुरान और हदीस भी है, 20% मसाइल ऐसे हैं कि जिनमें हमें किसी की बात माननी पड़ती है, जिसको तकलीद कहते हैं, किसी एक के पीछे चलना। मिसाल के तौर पर पहली चीज़ जिसमें हमें तकलीद की ज़रूरत पेश आती है वो ये है कि हुक्म तो मौजूद है, हुक्म मौजूद है, लेकिन वो दो तरह से है। हुक्म है लेकिन वो दो तरह से है। अब इनमें से कौन सा हुक्म पहले का है, कौन सा हुक्म बाद का है, ये मौजूद नहीं हमारे पास। अमल किस पे करें? एक तो चीज़ वाज़े है ना, जिसके बारे में पता चल जाए कि जो पहले का हुक्म है मंसूख हो गया, अब नया हुक्म आ गया तो पुराना ख़त्म, नए पे अमल होगा। जैसे हदीस शरीफ में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अपने सहाबा कराम से कि मैंने तुम्हें कब्रों की तरफ जाने से, कब्रों की ज्यारत करने से मैंने तुम्हें रोका था, मना किया था, अब मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि कब्रिस्तान जाया करो, क्योंकि वहाँ पर मौत की याद आती है, वहाँ पर इंसान को आखिरत याद आती है। तो पहले मैंने रोका था, अब मैं तुम्हें इजाज़त दे रहा हूँ। यहाँ तो पता चल गया कि पहले रोका था आपने, जब भी कोई हदीस हमारे सामने आएगी कि आपने रोका है कब्रिस्तान ना जाओ तो हम दूसरी हदीस दिखाएंगे, आपने फरमाया कि मैंने रोका था, अब मैं इजाज़त दे रहा हूँ, पहला हुक्म खत्म हो गया, समझ आ गए। लेकिन कुछ ऐसी भी हैं रिवायात कि जिनमें यह पता नहीं चलता कि पहले हुक्म कौन सा था और बाद का हुक्म कौन सा है, पहला अमल कौन सा था, बाद का अमल कौन सा है, और किस तरीके पे हमने किस पे अमल करना है। मिसाल के तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ा करते थे, हदीस शरीफ में आता है, तो आप रफ़ यदैन किया करते थे, हाथों का उठाना, हर तकबीर पर रफ़ यदैन फरमाया करते थे, हर तकबीर पर जहां भी अल्लाह अकबर हाथ उठाया। फिर इसमें कमी आई और फिर 3 या 4 मौके ऐसे थे जहां पर आप रफ़ यदैन करते थे, रुकू जाते वक्त,
टर्कू से उठते वक्त आपने देखा होगा जो हजरात उम्रे पे जाते हैं, हज पे जाते हैं, वहाँ को आप देख लेते हैं वो लोग रफ़ैदैन करते हैं। अब आपने रफ़ैदैन किया लेकिन जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीमार हुए, आपकी बीमारी की अय्याम 13 या 14 दिन है, आप बीमार रहे। अब इन 13-14 दिनों में आप नमाज के लिए तशरीफ ले जाते रहे, नमाज पढ़ाते रहे, यहाँ तक कि जुमेरात का दिन आ गया, क्योंकि सफ़र की आखिरी तारीख को आप बीमार हुए थे और आपकी वफ़ात 12 रबीउल अव्वल की है, तो 13-14 दिन बीमार रहे आप, नमाज़ें पढ़ाते रहे। जुमे की रात आई तो आप ईशा की नमाज के लिए ना जा सके जुमेरात को, और आपने फरमाया कि अबू बकर से कहो लोगों को नमाज़ पढ़ा दें। ये पहले तफसील गुजर चुकी है वफ़ातुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो उसके बाद सोमवार तक 17 नमाजें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने पढ़ाई। तो अब हदीस शरीफ में आता है कि जब आप बीमार हुए और आपने नमाजें पढ़ाई, उस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने मुबारक हाथों को उठाया सिर्फ तकबीर तहरीमा के बाद। जब नमाज शुरू फरमाते अल्लाहु अकबर कहकर शुरू कर दी, उसके बाद बाकी तकबीरात पर आपने हाथ नहीं उठाया। उसके बाद सिद्दीक अकबर 17 नमाजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में पढ़ाते हैं, आपकी ज़िंदगी में पढ़ाते हैं, उन्होंने सिवाय तकबीर तहरीमा के बाकी हाथ नहीं उठाया, रफ़ैदैन नहीं किया। आपकी वफ़ात के बाद तकरीबन 2-2.5 साल तक सिद्दीक अकबर मुसल्ला इमामत पर रहे, नमाजें पढ़ाते रहे, रफ़ैदैन नहीं किया। उनके बाद हजरत उमर फारूक तशरीफ लाए, वो खिलाफत पर मुतवक्किल हुए, मुसल्ला इमामत पर तशरीफ लाए, नमाजें पढ़ाते रहे 11 साल तक, उन्होंने रफ़ैदैन नहीं किया। उनके बाद हजरत उस्मान गनी तशरीफ लाए, 12 साल तक नमाजें पढ़ाई, रफ़ैदैन नहीं किया। उनके बाद हजरत अली और मुर्तजा तशरीफ लाए, उन्होंने नमाजें पढ़ाई 5 साल तक अपने दौर खिलाफत में, रफ़ैदैन नहीं किया। तो अब यहां पर इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह वो फरमाते हैं कि चूंकि आप पहले रफ़ैदैन किया करते थे लेकिन आखिरी अमल जो है वो आपका रफ़ैदैन न करना है, आपने सिर्फ तकबीर तहरीमा में हाथ उठाए हैं, बाकी हाथ तकबीरात पे नहीं उठाई, तो लिहाजा तकबीर तहरीमा में तो हाथ उठाने ठीक है, उसके बाद हाथ नहीं उठाने, रकू में जाते हुए, रकू से उठते हुए, सजदे में जाते हुए आपने हाथों को नहीं उठाया तो हम नहीं उठाएंगे, क्योंकि आपका आखिरी अमल जो था उसी पर अमल करना है। दूसरे हजरात आए इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने कहा जरा अहादीस को देखो हदीसें कैसी हैं, तो देखा जहाँ पर रफ़ैदैन का जिक्र था वो हदीसें ज़्यादा भी हैं और ज़्यादा मजबूत भी हैं, सही हदीसें हैं, उनमें किसी किस्म की कोई कमज़ोरी नहीं पाई जाती, कोई ज़ौफ नहीं पाया जाता, मजबूत हदीसें, सही हदीसें हैं और तादाद में भी ज़्यादा हैं। जबकि ये आखिरी अमल की जो हदीसें हैं ये सिर्फ 5 रिवायतें हैं और उनके मुकाबले में ज़रा वज़न इनका कम है, तो लिहाजा जो हदीस मजबूत है तादाद में ज़्यादा है अमल उस पर करो। उन्होंने कहा हम तो रफ़ैदैन करेंगे, रकू में जाते हुए भी करेंगे, रकू से सर उठाते हुए भी करेंगे, वो हाथ उठाते हैं रफ़ैदैन करते हैं। तो अब ये मसला मेरा और आपका काम तो नहीं था, हमने वो हदीस भी पढ़ ली है, वो हदीस भी पढ़ ली है, अब किस पे अमल करें, कभी उस पर करेंगे, कभी उस पर करेंगे। तो इसलिए यहाँ पर अब ज़रूरत पेश आई एक ऐसे पेशवा की, ऐसे रहनुमा की, ऐसे इमाम की जो अबूर रखता हो और सारी चीज़ों का इहादा किए हुए हो, और फिर वो अपने इज्तिहाद के ज़रिए से बताए वहाँ पर कि आखिरी अमल है चूँकि, लिहाजा आखिरी अमल पर अमल किया जाना चाहिए, इसलिए कि बाद वाला अमल पहले अमल को मनसूख कर देता है। यहाँ पर ये भी याद रखें कि जो रफ़ैदैन करते हैं गलत वो भी नहीं है, वो भी अपनी जगह पर ठीक है, उन्होंने अहादीस को लिया है, उन्होंने हदीसें ली हैं और इन्होंने भी अहादीस ली है, लेकिन इख्तलाफ पैदा हुआ हमारे लिए चूंकि मसला था, हम खुद तलाश नहीं कर सकते थे, हम एक रास्ते का एक चीज़ का इंतखाब नहीं कर सकते थे, और उनको ये सलाहियत मिली, उन्होंने हमें वो
निकाल कर दे दिया कि ये रास्ता है तुम्हारे लिए और इसी पे अमल करोगे तो ये सुन्नत के आइन मुताबिक होगा। तो एक सूरत तो ये होती है। दूसरी सूरत ये होती है कि अहकाम मौजूद है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म मुबारक तो मौजूद है, लेकिन अब उसको समझेगा कौन? हुक्म है लेकिन हर बंदा समझ नहीं सकता, कैसे समझो? इससे क्या मुराद है? इसका मफहूम क्या निकलता है? इसका मकसद क्या निकलता है? मिसाल के तौर पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तहज्जुद की नमाज के बारे में कि दो दो रकात पढ़ो, रकातें पढ़ो दो दो, मसना मसना, दो दो रकातें नमाज पढ़ो तहज्जुद। यहां पर भी थोड़ा सा इख्तिलाफ है लेकिन वो नहीं चढ़ता है, आगे चले। फरमाया कि दो दो रकात पढ़ो तहज्जुद की नमाज, और अगर तुम्हें महसूस होने लगे कि सुबह सादिक होने लगी है, सुबह का वक्त करीब आ चुका है, सुबह होने लगी है, ऐसा ना हो कि मैं नमाज में रहूं और सुबह सादिक हो जाए, तहज्जुद का वक्त खत्म हो जाए, तो फरमाया कि फिर आखिर में तुम क्या करो? औतिर बिरकअतिन, वितर कर दो यानी ताक कर दो एक रकात के जरिए से, जुफ्त को, दो जुफ्त है ना, और ताक कितने होते हैं? एक तीन पांच सात, ये ताक है, दो चार छह आठ, ये जुफ्त है, तो दो दो पढ़ रहे थे जुफ्त थी। तो फरमाया कि अवतीर में रकातिन, एक रकात के जरिए आप उसे ताक कर दो। इमाम आजम को हदीस रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि आपने फरमाया कि जब दो दो रकातें तो पढ़ रहे हो, जब देखो कि सुबह सादिक करीब होने लगी है, तो फिर आखिर में दो रकात की नियत न करो बल्कि तीन की नियत करके वितर बना लो, तीन रकात की नियत कर लो, अब आखिर में एक को साथ शामिल कर लो। आपने ये फरमाया कि अब ताक कर दो एक रकात मिलाकर, यानी दो के साथ एक मिलाकर तीन की नियत कर लो और तीन पढ़ लो, तुम्हारे वितर हो गए और ये ताक है। दूसरे हजरात ने कहा कि नहीं ऐसा नहीं, आपने फरमाया कि दो दो पढ़ो और औतिर बिरकअतिन ताक कर दो एक रकात के जरिए, तो आखिर में एक रकात पढ़ लो, ये सारे ताक हो जाएंगे। अब उनके यहां एक वितर पढ़ा जाता है, हमारे यहां तीन वितर पढ़े जाते हैं, हदीस वही एक है, लेकिन उसको समझा कर समझे कौन? अब हर बंदे के समझने की बात तो है नहीं कि हर बंदा अपने तौर पर समझे। तो अब यहां पर हमारे लिए कोई चारहकार नहीं है इसके अलावा कि हम किसी की तकलीद करें, हम किसी की बात को मान लें, किसी को इमाम मान लें, किसी को पेशवा मान लें। और एक तीसरी किस्म और है जहां पर जरूरत पेश आती है, और ये वो है कि ये समंदर में, समंदर की तह में छुपे हुए मोती हैं जिनको तलाश किया जाता है, छुपे हुए मसाइल, मसाइल का निकालना जिसको इस्तेमाल कहा जाता है, मसाइल को निकालना। अब ये हर किसी के बस में तो नहीं है। मिसाल के तौर पर कुरान पाक में हुक्म आया वुजू करने का, तो वहां पर क्या फरमाया कि जब नमाज के लिए उठो फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम, जब नमाज के लिए उठो तुम यानी नमाज पढ़ने लगो तो फिर पहले चाहिए कि वुजू बनाओ, किस तरीके से? अपने चेहरों को धो लो, अपने हाथों को धो लो, अपने सर का मसा कर लो और अपने पांव धो लो। अब ये चार फर्ज हो गए, अल्लाह ताला ने हुक्म दे दिया, मुंह का धोना, हाथों का धोना, पांव का धोना और सर का मसा करना। अब सर का मसा कितना करना है, सर का मसा कितना करें? इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि पूरे सर का मसा करना पड़ेगा, पूरे सर का मसा फर्ज है। अगर थोड़ी सी जगह भी एक बाल भी खुश्क रह गया ना, पानी ना पहुंचा, गीला हाथ न लगा, तो वुजू नहीं होगा। पूरे सर का मसा करना फर्ज है। हजरत दलील क्या है? इमाम मालिक छोटे इमाम नहीं है, बड़े इमाम है। फरमाने लगे मेरे पास दलील है, कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने तयम्मुम का हुक्म दिया, तयम्मुम का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान पाक में दिया, वहां पर क्या फरमाया? वमसहू बिवजूहकुम
अपने चेहरों का मसा कर लो, तो वहां पर क्या मुराद है, पूरे चेहरे का या आधे चेहरे का? जब वहां पर हुक्म है कि अपने चेहरों का मसा करो, तो वहां पर तयम्मुम में मसा पूरे चेहरे का किया जाता है, पूरे चेहरे पर हाथ फेरना पड़ता है, तो यहां पर भी पूरे सर का मसा करना होगा। और बाकी आइमा कहने लगे, इमाम आदम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे कि नहीं, ऐसी बात नहीं, पूरे सर का मसा फ़र्ज नहीं है, बल्कि चौथाई सर का है। क्योंकि यहाँ पर अब इख्तिलाफ़ किस चीज़ में हुआ, अरबी है ना, तो यहाँ पर वाओ जो आया है उस पर इख्तिलाफ़ हुआ। लेकिन चूँकि ग्रामर की बात है, इसलिए अर्ज नहीं कर रहा। इसमें इख्तिलाफ़ हुआ कि ये वाओ क्या है, वाओ ज़ायदा है या तमजिया है। जिनके नज़दीक ज़ायदा था तो कहने लगे पूरे सर का मसा फ़र्ज है, और जिनके नज़दीक दूसरी किस्म थी तो कहने लगे नहीं, चौथाई सर का मसा फ़र्ज है। अहमद इब्न हम्बल ने सुना तो कहने लगे नहीं, तीन बालों पे मसा हो जाए तो हो जाए, तीन बालों की मकदार हो गई ना, बस हो गया। तो अब ये ऐसे मसाइल हैं जिनका हल हर बंदा खुद तलाश नहीं कर सकता, खुद नहीं देख सकता कि मैंने क्या करना है। एक लतीफा है, अगर खुद हमारे अपने हाल में छोड़ दिया जाए ना, तो फिर तो एक फसाद फैल जाएगा, इंतशार फैलेगा। जबकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़मीन पर फसाद नहीं चाहते, ला तुफ़सिदू फ़िल अर्ज़, बार बार कहा गया ज़मीन में फसाद न फैलाओ, इंतशार न फैलाओ। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इंतशार से उम्मत को बचने की तलकीन फरमाई है और अमलन साबित किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए मक्का मुकरमा में, बैतुल्लाह को देखा, आपने फरमाया कि मेरा जी चाहता है कि बैतुल्लाह की दोबारा तामीर कराऊं, क्योंकि मुशरिकीन मक्का ने जब इसको तामीर किया था तो उस वक्त उनके पास खर्चा कम हो गया, हलाल की कमाई कम हो गई, तो उन्होंने बैतुल्लाह के कमरे को, कोठे को कम कर दिया था, उसकी मकदार और उसकी साइज़ को कम कर दिया था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बनाए हुए तामीर करता बैतुल्लाह से उन्होंने कम कर दिया साइज़ में, खर्चा कम था। तो आपने फरमाया कि मेरा जी चाहता है कि अपने दादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बुनियादों पर दोबारा बैतुल्लाह को तामीर करूं, जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने तामीर किया था। लेकिन फरमाया करता नहीं हूँ, इसलिए कि मेरी कौम अभी अभी इस्लाम में दाखिल हुई है, ऐसा ना हो कि ज़मीन पर इंतशार फैल जाए। इस इंतशार के खौफ से, इख्तलाफ के खौफ से, फसाद के खौफ से अल्लाह के महबूब ने बैतुल्लाह को हाथ नहीं लगाया, जिस तरह बना हुआ था वही वही रहने दिया। तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल फसाद नहीं चाहते, वरना अगर आज़ादी हो ना कि किसी एक की तकलीद हमने नहीं करनी, जहाँ से मर्जी होगी अमल करेंगे, तो फिर तो मसाइल पैदा होती हैं। और वैसे भी हर इंसान के अंदर एक मादा तो है ना शरारत का। हज़रत मौलाना शेख उल हदीस सईद अहमद पालनपुरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शेख़ुल हदीस गुजरे हैं करीबी ज़माना में, उनकी वफ़ात हुई है इसी 2020 में, तो वो फरमाते हैं कि मेरा एक मुरीद था, इंतहाई करीबी बंदा, वो मसलकन हनफी था, इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का मुकल्लिद था। उसकी जो बीवी थी वो शाफी मसलक से ताल्लुक़ रखती थी, उनका मसलक शाफी, खावंद का मसलक हनफी। और एक बात यहाँ पर अर्ज़ कर दूँ कि ये इख्तलाफात जो है ना, ये अकायद में नहीं है, अकीदे में कोई इख्तलाफ नहीं है, मसाइल में इख्तलाफ है, अकायद में कोई इख्तलाफ नहीं, जो अहकामात वाज़े हैं उनमें कोई इख्तलाफ नहीं है। कुरान पाक में जो अहकाम हैं सारे अमल कर रहे हैं, पाँच नमाजें हैं तो सबके नज़दीक पाँच नमाजें हैं, कोई चार नमाजें नहीं पढ़ रहा। रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ हैं तो सबके लिए फ़र्ज़ हैं, अगर रमज़ान का रोज़ा खोलना है, अफ्तार करना है तो चांद देख कर ही करना है, वैसे नहीं करना, ये सबके नज़दीक यही मसला है। जो अहकाम कुरान और हदीस में वाज़े हैं उसमें इख्तलाफ नहीं है, जहाँ पर तआरुज पाया जाता है, टकराव की सूरत पैदा हो जाती है, या मालूम नहीं होता कि कौन सा हुक्म पहले था कौन सा बाद में था, या पता नहीं चलता कि कौन सा हुक्म मनसूख है कौन सा नासिख है, वहाँ पर इख्तलाफ पैदा होता है मसाइल में। तो चुनांचे उस खादिम की, उस मुरीद की बीवी एक दिन हज़रत के पास शिकायत लेकर आई और कहने लगी, हज़रत ये आपके लाडले मुरीद हैं, लाडले खादिम हैं, हर वक्त आपकी खिदमत में रहते हैं, मुझे तंग कर रखा है इसे,
है तो मेरा खामद मेरा शौहर है, मुझे तंग कर रखा है, परेशान करता है। उन्होंने कहा भाई कैसे तंग करता है? उन्होंने कहा जी आपको पता है ना, बताया होगा उसने कि वो खुद तो हनफी मसलक से ताल्लुक़ रखता है जबकि मेरा ताल्लुक शाफी मसलक से है। और शाफी मसलक में ये है कि अगर औरत को हाथ लग जाए, औरत को हाथ लग जाए तो वजू टूट जाता है, वो एक अलग मसला है, उसको भी नहीं छेड़ रहा। औला मस्तुमुन निसा कुरान हकीम में है, छूना हाथ लगाना उससे क्या मुराद है? इमाम आजम ने उसकी उससे मुराद कुछ और लिया है, इमाम शाफी ने और लिया है, आयत वो एक ही है और अरबी कवायद के मुताबिक तर्जमा जो निकलता है तो उसने भी ठीक लिया है मकसद और उसने भी ठीक लिया है, दोनों ठीक अपनी जगह पर, गलत कोई नहीं है उसमें। तो उनके नज़दीक हाथ लगाने से वुज़ू टूट जाता है। तो वो कहने लगी हजरत बात ये है कि सर्दी होती है, वुज़ू बनाती हूँ नमाज के लिए, मैं जो ही वुज़ू बनाती हूँ बड़े तैयारी करके उसके बाद मुसल्ला भी जाती हूँ, और जो ही मुसल्ले पे आती हूँ ना ये आता है तेज़ी से आकर मेरी गाल पे हाथ लगा देता है, मेरा वुज़ू गया, मुझे फिर वुज़ू करना पड़ता है। कभी ऐसा होता है कि मैं नमाज की नियत कर लेती हूँ, नमाज पढ़ रही हूँ, एक रकात पढ़ चुकी हूँ, दूसरी पढ़ रही हूँ, ये आया हाथ लगा लिया, मेरा वुज़ू भी गया नमाज भी गई, मुझे परेशान करता है। आपने उसे बुलाया कह रहा हूँ भाई क्यों परेशान कर रखा है तुमने, तंग कर रखा है? उसने कहा जी ये मुझे तंग करती है, मुझे चिढ़ाती है, ये मुझे चिढ़ाती है। ये आपको कैसे चिढ़ाती है? उसने कहा देखो जी हमारे यहाँ झींगे जो है वो खाना जायज़ नहीं है। आप तो नहीं खाते ना जो कराची जाते हैं, तो झींगे हमारे यहाँ खाना जायज़ नहीं है, ये अपने लिए झींगे ले आती है, इनके यहाँ जायज़ है, और ये उनको तल कर मेरे सामने बैठ कर बड़े मजे से खाती है, मुझे चिढ़ा चिढ़ा कर खाती है, ये झेंगे खाकर मुझे चिढ़ाती है, मैं इसका वुजू तोड़ के मजे लेता हूं। तो फिर ये सूरत बनती, अगर तकलीद ना हो तो फिर सूरत ये बनती कि एक शख्स अगर उसका खून निकल आया तो इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक खून नाकज़ वुजू है, वुजू टूट जाएगा, जिसमें से खून निकल आया कहीं से वुजू गया। अब एक शख्स से उसने वुजू किया खून निकल आया, आप उसे कहेंगे यार खून निकल आया वुजू बनाओ, वुजू टूट गया तेरा, वो कहेगा नहीं भाई इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक खून निकलने से वुजू नहीं टूटता, लिहाजा मैं शाफी हूँ मैं हनफी नहीं हूँ, ठीक है जी वहाँ चले जाओ। अब ये शाफी बन जाएगा, फिर वहाँ पर मसला ये है कि उसने वुजू तो नहीं किया क्योंकि खून निकला है, इमाम शाफी कहते हैं वुजू नहीं टूटा, वो कहते हैं मैं शाफी हूँ। अब उसने घर में आकर बीवी को हाथ लगा लिया, कोई कहेगा यार तुम तो शाफी हो वुजू अब टूट गया, बीवी को हाथ लगा लिया, कहेगा मैं तो हनफी हूँ, हनफियों में वुजू नहीं टूटता, बीवी को हाथ लगाने से छूने से वुजू नहीं टूटता, एक तमाशा बन जाए। और ये बना हुआ है, आपने देखा होगा कई लोग ऐसे होते हैं तलाक दे देते हैं, तीन तलाकें दे दी, फिर आते हैं हमारे पास क्या बना, हम कहते हैं भाई हो गई अलहदगी इख्तियार करो, फिर घूमते फिरते चले जाते हैं काजियों वाली मस्जिद, फिर वहाँ से फतवा लेकर आते हैं, नहीं जी आपने जो कहा था तीन हो गई, देखे जी एक हुई है, भाई वो तो गैर मुकल्लद है, कहने लगा मैं भी तो गैर मुकल्लद हूँ, फिर जब वहाँ आसानी देखती है तो फिर गैर मुकल्लद ही छोड़कर फिर मुकल्लद बन जाते हैं। तो इसलिए हुक्म दिया गया हमारे लिए, ये हुक्म है कि आपने किसी एक पर एतमाद करते हुए जो मसाइल जो अहकाम कुरान और हदीस में वाज़ह हैं उनको तो नहीं छुआ जा सकता और न ही छेड़ा जा सकता है, न उसमें किसी को कलाम करने की इजाज़त है, चाहे वो तौहीद का मसला हो, चाहे रिसालत का मसला हो, चाहे आसमानी किताबों का मसला हो, चाहे अकीदा अम्बिया अलैहिस्सलाम से मुताल्लिक हो, चाहे नमाज हो, चाहे रोज़ा हो, ज़कात हो, जो अहकाम हैं जो वाज़ह हैं और उनमें कोई इख्तिलाफ नहीं पाया जाता, वो सब के नज़दीक मुसल्लम है और उसी के मुताबिक अमल करना है सब ने और उस पर सबका इत्तेफाक है। वो मसाइल जिनमें इख्तिलाफ पाया जाता है या जिनमें टकराव की सूरत पैदा होती है, दो सूरतें आ गई, किस पे अमल करना है, किसको लेना है किसको नहीं लेना, इख्तिलाफ पैदा हो रहा है, तो फिर वहां पर एक ऐसी शख्सियत जिसको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान और हदीस पर मुकम्मल उबूर अदा किया हो और उस फन के अंदर महारत अदा की हो, नेकी और तकवा भी अता फरमाया हो, तो ऐसी शख्सियत को काबिल एतमाद मानते हुए उसकी बात को मान लेना इसी को तकलीद कहती है। और उसमें करीबी ज़माना में
इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह सन 80 हिजरी में पैदा हुए हैं। अभी सहाबा किराम मौजूद थे और हज़रत इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की 18 सहाबा किराम से मुलाकात भी साबित है, 18 सहाबा से मिले हैं। इस तरह इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह वो 93 हिजरी में पैदा हुए हैं, एक सदी अभी नहीं हुई थी, हिजरत को अभी 100 साल नहीं हुए थे। 93 हिजरी में इमाम मालिक की पैदाइश है, उसके बाद भी इमाम शाफी हैं, उसके बाद भी अहमद इब्न हंबल हैं रहमहुल्लाह तआला। तो बहरहाल ये वो शख्सियात हैं। और दूसरी बात ये बताऊँ कि वहाँ पर ये नहीं है कि उन्होंने ये लिख दिया कि ये मसला मेरी तरफ से है, इस पर अमल करो, ये कहीं नहीं मिलेगा आपको। फिका की हमारी मशहूर किताब है जिसे हिदाया कहते हैं, मदारस में पढ़ाई जाती है। हिदाया पढ़े बगैर कोई मौलवी बन ही नहीं सकता, न मसाइल को जान सकता है। मसाइल से आगाही के लिए उसको लाजमन हिदाया पढ़नी पड़ेगी। छोटी किताब नहीं है, बड़ी किताब। तो हिदाया में जहाँ भी कोई मसला लिखा होगा ना, तो साथ लिखा होगा मसलन वुजू के फ़राइज बयान हुए ना, वुजू के फ़राइज बयान हुए कि वुजू में 4 फ़र्ज हैं। हिदाया में लिखा कि वुजू में 4 फ़र्ज हैं। कहाँ से साबित है, कौन कह रहा है? आगे साथ लिखा होगा लिकौले ही तआला, अल्लाह ताला के इस फरमान के मुताबिक 4 फ़र्ज हैं, हमारी बात नहीं है। आगे फिर वो आयत निकल लिखते हैं। इस तरह जो बात हदीस से आई है वहाँ पर वो मसला बयान करके आगे लिखते हैं लिकौले ही अलैहि सलाम, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल के मुताबिक, फिर वो हदीस नकल करते हैं। हाँ, जहाँ पर ऐसा मसला है जो इस्तिंबाती मसला है या जहाँ पर इख्तलाफ पाया जाता है और उस इख्तलाफ को दूर करते हुए वाज़े और साफ बात लिखी जाती है, तो वहाँ पर भी लिखा जाता है क़ाला अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम आज़म अबू हनीफा यूँ फरमाते हैं। तो तकलीद जो की जाती है वो ऐसे मसाइल जो 20% की हद तक है, जिनको हर बंदा समझ नहीं सकता और बगैर किसी की माने वो उनको नहीं समझ सकता, ना उन तक रसाई हासिल कर सकता है। तो ऐसे मसाइल में किसी एक को इमाम मानकर और फिर उनकी बात को मानना, उस पर अमल करना, यही तकलीद कहलाता है। न तो ये शिर्क है और न ही ये कुफर है और न ही ये जुर्म है, बल्कि दीन पर चलते हुए किसी एक को अपना इमाम माना है। और हम तो वैसे भी हम नमाज में इमाम बना लेते हैं। हर हमारे यहाँ कुछ साथी ऐसे होती हैं जो यहाँ होते हैं तो फिर यहाँ की बोली और आगे जाती हैं। तो फिर हमारे एक साथी थी, वो उम्रे पे गए, जब उम्रे से वापस आए ना तो नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में ठहरे, तो किस्मत की बात है कि मेरे साथ खड़े थे। अब जब नियत बांधी ना, तकबीर तहरी मांगी, तो उसने यूं किए, हाथ ऐसे उठाए, यहाँ मांग लिया, उम्र करके आया था, हाथ यहाँ मांग लिया। बारह नमाज हो गई, तो नमाज होने के बाद मैंने उसे कहा, मैंने कहा यार उम्रे से आप आए हैं माशाल्लाह, लेकिन एक नसीहत मेरी याद रखना। उसने कहा कौन सी? मैंने कहा बाकी सारी दुनिया घूमो, ईरान न जाना, ईरान न जाना, वरना कुछ और बनकर आ जाओगे। तो कुछ ऐसे होते हैं ना कि जिधर की हवा देखी साथ ही चल पड़ा, ऐसे नहीं एक जगह पर मुस्तकिल मिजाजी से डट जाओ और फिर उसी राह पर चलते रहो, वही आपके लिए सिराते मुस्तकीम है। अब इन 4 आइमा में से कोई इमाम ऐसा नहीं जो जन्नत के अलावा किसी दूसरे रास्ते पर ले जाने वाला हो। ये सारे रास्ते जन्नत की तरफ जाते हैं, सारी नहरें निकली हुई, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के महबूब हैं। और जिस तरह आप अल्लाह के महबूब हैं, आपकी हर अदा अल्लाह को प्यारी है। आपने नमाज में जैसे पहले अर्ज़ किया, आपने रफ़ादैन किया है और रफ़ादैन को छोड़ा भी है, तो अल्लाह तबारक व तआला नहीं चाहते थे कि मेरे महबूब की कोई अदा दुनिया से मिट जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब की हर अदा को बाकी रखने के लिए किसी को शाफी बना दिया, किसी को मालकी बना दिया, किसी को हंसी बना दिया। ये सारी अदाएं अल्लाह के महबूब की हैं, और एक दूसरे पर इन बातों में तनकीद भी नहीं करनी चाहिए।
कुछ लोग होते हैं मुनाजरों का शौक़ होता है, इस उनवान से मुनाजरे करते हैं, रफ़ यदैन के उनवान से मुनाजरा हो रहा है, कभी फातिहा खल्फुल इमाम के उनवान से मुनाजरा हो रहा है। तो इन चीज़ों में एहतियात की ज़रूरत है। एक जगह ऐसा मुनाजरा हुआ और उसके बाद जीतने वाले बड़ा शोर मचा रहे थे, तो मैंने उनसे कहा कि रोने का मकाम है, तुम क्या जीते हो, हदीस शरीफ को तुमने हरा दिया, क्या हदीस मौजूद नहीं है? हदीस तो है, उनका उस पर अमल है, हमारा दूसरी हदीस पर अमल है, फ़र्क तो ये है उनके नज़दीक वो अफजल है, हमारे नज़दीक ये अफजल है। कुफ्र इस्लाम की बात तो है नहीं, न कोई फतवा दे सकता है कि उनकी नमाज नहीं होती। तो इन चीज़ों में, और दूसरी चीज़ जदीद मसाइल जो बाद में पेश आए, जैसे पहले अर्ज किया था कि कुछ चीज़ें ऐसी थी जो उस जमाने में नहीं थी, बाद की ईजाद है, तो उनके बारे में इश्तिहाद की एक खिड़की खुली रखी गई है। यहाँ पर एक बात ये जहन में रखें कि इश्तिहाद का आधा दरवाज़ा बंद हो चुका है। इश्तिहाद पर गुज़श्ता जुमा अर्ज किया था ना कुछ, तो इश्तिहाद का आधा दरवाज़ा बंद हो चुका है, यानी जिन मसाइल पर इश्तिहाद हो चुका है उनमें मज़ीद बात करने की गुंजाइश नहीं है। जो हो चुका सदियों से चला आ रहा है बस वो ठीक है, अब उसमें कोई तब्दीली कोई तरमीम नहीं की जा सकती। हाँ, एक रास्ता खुला हुआ है और वो उन चीज़ों के लिए जो जदीद मसाइल बाद में पेश आएंगे, और बाद में पेश आने वाले मसाइल पर जब कोई मुफ्ती बैठता है, जब कोई मुज्तहिद बैठता है और सोचता है, पहले उससे गलती भी हो सकती है, पहले गलती भी हो सकती है, लेकिन बाद में जब बात मजीद खुलेगी तो तब उसकी इसलाह भी हो जाती है। मिसाल के तौर पर जब ये हवाई जहाज़ हवा में उड़ना शुरू हुए, मुसलमानों ने भी सफ़र शुरू कर दिया, अब जहाज़ में बैठे हैं, नमाज का वक्त हो गया, अब क्या करें, नमाज पढ़े या ना पढ़े, जहाज़ में नमाज होती है या नहीं होती? तो उस वक्त के मुफ्तियों ने फतवा दिया कि नमाज जहाज़ में नहीं होती, जहाज़ फिज़ा में उड़ रहा है, सिमत क़िबला मालूम नहीं है, लिहाजा अब जहाज़ में नमाज नहीं होती। बाद में जब वो चीज़ आम हो गई तो अब सारे मुफ्तियों का फतवा इसी पर है, बल्कि मुफ्ती खुद भी नमाज जहाज़ में पढ़ते हैं, खुद भी पढ़ लेते हैं इस रेलगाड़ी में। इसी तरह जब लाउड स्पीकर आया था, लाउड स्पीकर ईजाद हुआ था, तो उस वक्त फतवा आया था कि लाउड स्पीकर में नमाज नहीं होती, क्योंकि आवाज़ जो होती है ये आवाज़ असली नहीं होती, बल्कि आवाज़ को नकल करके आगे दोहराया जाता है, तो चूंकि आवाज़ असली नहीं है लिहाजा इसलिए नमाज लाउड स्पीकर में नहीं होती। वो कब्र खड़े होते थे, प्राइवेट इज्तिमा में आप देख लें, वहाँ पर आप भी उसी की अमल होता है, मुकब्बिर खड़े होते हैं जगह जगह, पहले ये था, लेकिन बाद में जब ये चीज़ आम हो गई तो अब हर मुफ्ती और हर आलिम लाउड स्पीकर पर नमाज पढ़ा रहा है, अब हो रही है नमाज। तो ये वो जदीद मसाइल है जो बाद में सामने आए, और इनके लिए ज़रूरत थी इज्तिहाद की कि उम्मत को एक रास्ता दिखाया जाए कि उम्मत क्या करे। तो फिर इस पर जब उन्होंने मसला सामने रखा कौम के, और तहकीक करने के बाद जब एक बात पर इश्तिहाद हो गया तो पूरी उम्मत ने उस पर इत्तेफाक भी कर लिया, तो वो इजमा भी हो गया, तब सारे लाउड स्पीकर में नमाज भी पढ़ रहे हैं, और सारे हवाई जहाज में रेलगाड़ी में बसों में नमाज भी पढ़ रहे हैं। जब घड़ी आई थी तो इस पर इतराज था कि ये घड़ी क्या चीज़ है, तो पहले पहले फतवा आया था कि यह औरतों की एक चूड़ी है जो मर्दों ने हाथ में पहन रखी है, इसकी मिसाल एक चूड़ी की है, और चूड़ी पहनना मर्द के लिए जायज़ नहीं है, तो लिहाजा इसके साथ नमाज नहीं होती। और बाद में फिर अब कोई मुफ्ती ऐसा नहीं जिसके हाथ में घड़ी ना हो, हर एक के पास है। तो ये जदीद मसाइल है, पहले इसमें गलती भी हो जाती है, बाद में इसको ठीक कर लिया जाता है, तो फिर उसी पर अमल किया जाता है। अब ये ऐसे मसाइल हैं जिनका हल हर बंदा खुद तलाश नहीं कर सकता, और न हर बंदे के अंदर इन मसाइल के हल की सलाहियत पाई जाती है, तो फिर यहाँ पर ज़रूरत पेश आती है कि मुसलमान किसी ऐसी शख्सियत जो कि मुसल्लम शख्सियत हो, अकीदे के लिहाज से भी, ईमानदारी के लिहाज से भी, तकवा के लिहाज से भी, जोहद के लिहाज से भी, सदाकत और सजाई के लिहाज से भी,
और कुरान और हदीस पर अबूर रखने के लिहाज से भी हर लिहाज से मुकम्मल शख्सियत हो, तो फिर उसकी बात पर लब्बैक कहते हुए उसके नक्श कदम पर चला जाए। इसी को तकलीद कहते हैं और इसीलिए हमें यह रास्ता आसान करके दे दिया गया, तो इसी नस्बत से तकलीद की जाती है। तो यहाँ पर अक्सरियत इमाम आज़म अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करने वालों की है, कुछ वो हैं जो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करते हैं, कुछ वो हैं जो इमाम अहमद इब्ने हंबल रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करने वाले हैं, कुछ वो भी हैं जो इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की तकलीद करने वाले हैं। ये चारों आइम्मा के जो पैरोकार हैं, ये चारों बरहक हैं, किसी पर भी गुमराही का फतवा नहीं लगाया जा सकता। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो इन आइम्मा से मुतालिक गुफ्तगू आगे तरतीब से चलेगी कि इनके अंदर कौन सी वो सलाहियतें थी, इनके अंदर कौन सी वो कुव्वतें थी, इनके अंदर कौन सी वो इस्तेदाद थी कि दुनिया ने इन लोगों का सिक्का आज तक माना हुआ है। अल्लाह तबारक व तआला हमें हर किस्म की गुमराही से बचाते हुए सिरात मुस्तकीम पर साबित करके नसीब फरमाए।